प्रणाम, नमस्कार सबको। मैं रितु झा आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल रितु योग दर्शन में। तो कई लोगों का ये सवाल रहता है कि मुझे अच्छी नींद नहीं आती या थका थका सा फील करती हूँ। इन सारे चीज़ों के लिए मैं आज 2 प्राणायाम और एक मुद्रा की चर्चा करने वाली हूँ, आप लोगों को बताने वाली हूँ, जिससे आपकी नींद नहीं आने की समस्या, अगर आप इसको रेगुलर करते रहेंगे तो देखेंगे कि कुछ दिनों में ही 1 वीक करते करते आपको बहुत ही फ़ायदा मिलने वाला है इस प्राणायाम और मुद्रा से। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। और बहुत ही इजी प्राणायाम है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि कोई नहीं कर सकते, बच्चे बूढ़े बड़े सभी एज के लोग इसको कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्राणायाम को। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं, जैसे कि जब हमें नींद नहीं आती है तो सर में दर्द, थकान, कमजोरी, एनीमिया भी कह सकते हैं, और इसके वजह से हमें कई तरह की बीमारियां भी साथ दे जाती हैं अगर हम अच्छी नींद नहीं लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस प्राणायाम को। सबसे पहले जो नींद नहीं आती है तो भ्रामरी प्राणायाम आप जरूर करें। तो भ्रामरी करने के लिए किस तरह से हम भ्रामरी को 2 तरह से कर सकते हैं। पहला इस तरह से कर सकते हैं कि हमारा जो पॉइंटर है, जो हमारी तर्जनी उंगली है, इंडेक्स फिंगर, उसको कान में इस तरह से लगा के आई को क्लोज कर लें। और कई लोग इस तरह से ऊपर की तरफ देखते हैं, ऊपर की तरफ नहीं देखना है, सामने की तरफ देखना है। और कानों में इस तरह से लगा के लंबी गहरी सांस भरें और गले से हमिंग की आवाज़ निकालना है, ताकि आपके जो वो वाइब्रेशन आपके लिए काम करता है। तो किस तरह से देखिए, इस तरह से फिर से एक बार करते हैं। सभी मेरे साथ वीडियो को देखिएगा और इसको करिएगा। किस तरह से देखिए, एक तरीका हुआ जो आप अपने पॉइंटर को इस तरह से कान में डाल के कर सकते हैं। लंबी गहरी सांस फिर से भरिए, चेहरे को सामने की तरफ, आंखें बंद। इस तरह से आप देखेंगे कि आपको बहुत रिलैक्स महसूस होगा। चाहे आपको नींद ना आने की शिकायत हो, सर में दर्द हो, इससे और भी बहुत सारी बीमारियां दूर होती हैं। जैसे आइज़ में अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको कानों में दिक्कत है, तो उन सारी समस्याओं में भी ये प्राणायाम बहुत लाभकारी है। एक तो आप इस तरह से कर सकते हैं, दूसरी तरह से इसको कैसे कर सकते हैं वो भी देख लीजिए। आप थंब फिंगर को कानों में लगा लें और आप अपने इंडेक्स और मिडिल फिंगर को, मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर को आंखों पर और इंडेक्स को आईब्रो के ऊपर और रिंग फिंगर को इस तरह से नीचे की तरफ लगा लें और लंबी गहरी सांस, कमर गर्दन सीधी करके बैठें। बहुत जोर से आंखों को नहीं दबाना है। उसी तरह से लंबी गहरी सांस भरेंगे और गले से लाइक भमरे की तरह हमिंग की आवाज़ इस तरह से निकालनी है। देखिए, इस तरह से। और फिर दोनों हथेलियों को आपस में रब कर लेना है इस तरह से। थोड़ी हथेली गर्म हो जाए तो इसे इस तरह से आंखों पर लगा लीजिए। आपकी जितनी भी हथेलियों की जो ऊर्जा है ना, वो आपकी आंखें ऑब्जर्व करेगी और वो आपकी आंखों के लिए भी अच्छा है और आपके इंटरनल जो ब्रेन के हेल्थ हैं उनके लिए भी अच्छा है। तो ये हो गए एक प्राणायाम। मैं आज 2 ही प्राणायाम बताने वाली हूँ। खासकर नींद जब नहीं आए तो इन प्राणायाम को जरूर करें। दूसरा प्राणायाम है उज्जाई प्राणायाम। तो उज्जाई कैसे कर सकते हैं ये देखिए। अगर आप बिल्कुल बिगनर्स हैं, आपने कभी भी नहीं प्राणायाम किया है, तो स्टार्ट जो हम देंगे इसको किस तरह से देखिए। लंबी गहरी सांस खींचेंगे और पहले सांस को छोड़ते हुए फील करेंगे अपने हथेलियों पे। किस तरह से, इस तरह से। जब आप लंबी गहरी सांस खींचेंगे और मुंह को खोलते हुए बाहर निकालते हैं
आप देखेंगे कि आपकी जो सांसों की गर्माहट है वो आपको यहाँ पर फील होगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको पहले इस तरह से करना है, और जब थोड़ी प्रैक्टिस हो जाए आपकी, जब आप कर पाएंगे तो कैसे करना है देखिए। लंबी गहरी, इसे उज्जाई प्राणायाम कहा जाता है। किस तरह से करेंगे, कमर गर्दन सीधी, और अपना पूरा जो ध्यान है वो हम अपने गले के ऊपर लगाएंगे। जो हमारा थायराइड, जो पैराथायराइड ग्रंथि है, जो हमारा विशुद्धि चक्र भी कहलाता है, उस पर, ठीक है। इस चक्र पे हम पूरा ध्यान देंगे और लंबी गहरी सांस किस तरह से भरेंगे देखिए। हाथों की आप मुद्रा इस तरह की लगा सकते हैं, देखिए ऐसे, ठीक है। जब आप उज्जाई करेंगे तो इस तरह से आप इंडेक्स फिंगर और थंब को इस तरह से उसके टिप पर मिला लें, और तीनों उंगलियां इस तरह से खुली हुई, और अपनी हथेली को इस तरह से ऊपर की तरफ कर दें, इस तरह से, ठीक है। सीलिंग की तरफ फेस रहेगी हथेली की, और लंबी गहरी सांस भर लें। इस तरह गले से पहले निकालना है, गले पे थोड़ा प्रेशर देते हुए, और नाक से बाहर निकालनी है, ठीक है। जब इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, फिर किस तरह से, फिर से देखिए, आंखें बंद रहेगी, इस तरह से। इसमें हम पूरे भरेंगे अपने चेस्ट पे, चेस्ट में पूरे अपने जो इनहेल करेंगे, पूरी सांसों को फिल करेंगे, और फिर उसको उस तरह से बाहर की तरफ निकालेंगे। इस तरह से कर सकते हैं। और तीसरा जो इसका तरीका है वो है ये, जो प्रॉपर उज्जाई प्राणायाम कहलाता है। देखिए गले से किस तरह से हम नाक के माध्यम से गले से सांस को खींचेंगे, इस तरह से, देखिए। राइट वाले नोस्ट्रल को दबा लेंगे, लेफ्ट से छोड़ देंगे, इस तरह से, ठीक है। देखिए किस तरह से, फिर से देखिए। इस तरह से आप इससे, इसमें साउंड भी कर सकते हैं, जैसे गले से अंदर टाइट करके अंदर वायु को खींचना है। तो इसमें जब थायराइड वाली केस होती है तब इसमें किया जाता है। तो फिर से एक बार देखते हैं। इनहेल किया, एक्सहेल किया, इस तरह से ये दो प्राणायाम। और मैंने मुद्रा की बात करी थी, तो इन दो प्राणायाम को आप रेगुलर करें। इस प्राणायाम को आप रात में भी सोने से पहले, खाने के 1 से 1.5 घंटे बाद कर सकते हैं। और इसके साथ एक मुद्रा की जो मैंने बात करी थी, वो मुद्रा है खेचरी मुद्रा। वैसे तो खेचरी मुद्रा बहुत आगे की चीज़ होती है, लेकिन उस मुद्रा को बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, उस मुद्रा को बनाने के लिए हम देखिए टंग को इस तरह से बाहर की तरफ करेंगे ऐसे, और इसको इस तरह से मोड़ देंगे, फोल्ड कर देंगे, और अपने तालू के ऊपर एरिया में लगा देंगे, और फिर उसको वहाँ पर बंद करते हुए फिर से देखिए। और इस तरह की मुद्रा बनाएंगे, और अपनी टंग की जो टिप है ना, ये ऊपरी जो बाहर की जो किनारा है, ये टिप को तालू से लगा के रखेंगे। और फिर हम देखिए किस तरह से करेंगे। इस तरह से इस मुद्रा को लगाते हुए इनहेल करें, पूरी डीप ब्रीदिंग, और फिर एक्सहेल करें उसी तरह से। आप देखेंगे अगर आपको एंजाइटी की प्रॉब्लम है, अच्छी नींद नहीं आती है,
सर में दर्द रहता है, तो उन सारी परेशानियां आपकी जा सकती हैं, ख़त्म हो सकती हैं। और आपको इस प्राणायाम को रेगुलर करना है। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को एंड तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इसे शेयर करें ताकि उनको भी इनका लाभ मिल सके। धन्यवाद।